Hello students, I am Dinesh Varenia. I am principal at Government Polytechnic College, Junjunu, and there I am taking the subject ME 301, that is refrigeration and air conditioning, and this lecture I am preparing for unit 4 of this subject, that is components and controls. As you see on your screen, this is the outline of this lecture. First we will see the introduction of components and controls. Then we will go to compressors. कंप्रेसर जो यूनिट है वो 4.1 है सिलेबस की, जिसमें हम रेसिप्रोकेटिंग, रोटरी और सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर्स के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है कंडेंसर्स, और कंडेंसर्स का जो यूनिट है वो 4.2 है। उसके बाद एक्सपेंशन डिवाइसेस, एक्सपेंशन डिवाइसेस में ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व, थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व, कैपिलरी ट्यूब, सॉलिनॉइड वाल्व एक्सेट्रा हम देखेंगे, जो कि यूनिट है 4.6। और इवेपोरेटर्स जो कि 4.4 है, वो विभिन्न प्रकार के इवेपोरेटर्स हम पढ़ेंगे। पर क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है और मुझे अपलोडिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो ये सारे जो लेक्चर्स हैं मैं टुकड़ों में बनाऊंगा, जिससे कि इसकी जो मेमोरी है वो ज़्यादा ना हो और अपलोडिंग में भी कोई प्रॉब्लम ना आए। सो स्टूडेंट्स, दिस इज़ द नेक्स्ट स्लाइड। ये रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग के मेन 4 इक्विपमेंट्स हैं। फिगर पर अगर आप गौर करोगे तो इस पर मार्क कर रखा है 1, 2, 3 और 4। तो 1 और 2 के बीच में है कंप्रेसर, और जो एरो का मार्क है वो शो कर रहा है कि रेफ्रिजरेंट किस डायरेक्शन में फ्लो होगा। एक है जो ट्यूब, वो सक्शन लाइन कहलाती है कंप्रेसर के लिए, और 2 है वो डिस्चार्ज लाइन कहलाती है। 2 और 3 के बीच में कंडेंसर है। 3 और 4 के बीच में कैपिलरी ट्यूब है। यहाँ पर हम कोई और भी एक्सपेंशन डिवाइस लगा सकते हैं, जैसे कि थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व या ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व। मास फ्लो मीटर है, ये सिंपली इसमें शो कर रखा है। ये कोई मेन इक्विपमेंट नहीं है, ये हमें सिर्फ ये बताता है कि कितना रेफ्रिजरेंट है वो सर्किट में फ़्लो हो रहा है। तो 3 और 4 के बीच में कैपिलरी ट्यूब है या कोई भी एक्सपेंशन डिवाइस है, और 4 और 1 के बीच में इवेपोरेटर है, जहाँ पर कि हमारा मुख्य उद्देश्य पूरा होता है। और इवेपोरेटर में ही ऊष्मा है वो एब्जॉर्ब करता है रेफ्रिजरेंट, और इस प्रकार से हमको रेफ्रिजरेशन इफेक्ट प्राप्त होता है। कंप्रेसर रिमूव्स लो टेम्परेचर एंड लो प्रेशर रेफ्रिजरेंट वेपर फ्रॉम द कूलिंग कॉइल थ्रू द सक्शन लाइन। देखिए, इसमें जब सक्शन स्ट्रोक होगा, अभी ये एरो जो डायरेक्शन दे रखा है पिस्टन का, सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट में, तो सक्शन जब पिस्टन नीचे के डायरेक्शन में फ्लो होगा, मूव करेगा, तो वो सक्शन लाइन में से सक्शन होने के कारण, प्रेशर ड्रॉप होने के कारण रेफ्रिजरेंट को खींचेगा अंदर कंप्रेसर में। तो ये इसका मुख्य है कि जो कूलिंग कॉइल है उसमें से ये लो टेम्परेचर और लो प्रेशर का जो रेफ्रिजरेंट है वो सक्शन लाइन में लेके आता है और फिर कंप्रेसर में लेके आता है। फिर इट कंप्रेसेस दीज रेफ्रिजरेंट वेपर्स बाय इंक्रीजिंग द प्रेशर एंड टेम्परेचर, रिजल्टिंग इन एन इंक्रीज्ड ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द रेफ्रिजरेंट। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से हम जानते हैं कि जब तक इस रेफ्रिजरेंट का तापमान, जो जिससे हमको कूलिंग करनी है कंडेंसर में, या तो वो पानी का तापमान हो सकता है या एयर का टेम्परेचर हो सकता है, उससे ज़्यादा जब तक टेम्परेचर नहीं होगा रेफ्रिजरेंट का, तब तक वो वातावरण को हीट है वो डिस्चार्ज नहीं करेगा। तो इसका प्रेशर बढ़ाया जाता है, समानुपात में इसका टेम्परेचर भी बढ़ता है, और कंप्रेसर के द्वारा ये कार्य करके और रेफ्रिजरेंट है वो प्योर गैस के फॉर्म में कंडेंसर में भेज दिया जाता है।
इट डिस्चार्जेस द रेफ्रिजरेंट वेपर्स ऑफ हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर टू कंडेंसर थ्रू डिस्चार्ज लाइन। और जो डिस्चार्ज लाइन जो दो हमने अभी देखी थी उसके थ्रू ये रेफ्रिजरेंट को डिस्चार्ज लाइन में भेज देता है। कंप्रेशर जो इस्तेमाल होते हैं वो मुख्यतः 3 प्रकार के होते हैं। इसमें एक है रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, दूसरे प्रकार के हैं रोटरी कंप्रेशर और तीसरे प्रकार के हैं सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर्स। रेसिप्रोकेटिंग और रोटरी कंप्रेशर है वो स्मॉल कैपेसिटीज़ के लिए इस्तेमाल होते हैं, जहाँ पर कि हमको कम रेफ्रिजरेशन इफ़ेक्ट की आवश्यकता होती है। परंतु बड़े बड़े एयर कंडीशनिंग प्लांट्स के लिए और रेफ्रिजरेशन प्लांट्स के लिए सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर्स का इस्तेमाल किया जाता है। इनका वर्किंग भी स्मूथ होता है और ये ज़्यादा रेफ्रिजरेशन इफ़ेक्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं। चाहे वो रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर हो, चाहे रोटरी हो, चाहे सेंट्रीफ्यूगल हो, जो मूव कराया जाता है, जो वर्क इनपुट किया जाता है वो इलेक्ट्रिकल मोटर के द्वारा किया जाता है। तो इलेक्ट्रिसिटी यानी कि जो पावर है हमारी इलेक्ट्रिकल पावर, उसको पहले मोटर में मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करके और वो कंप्रेशर को दी जाती है जिससे कि कंप्रेशर चल सके। देखिए ये जो फिगर है ये रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर के बारे में बता रहा है। इसमें जो फिरोज़ी कलर का जो एरिया है वो लो प्रेशर वेपर को बताता है और जो नारंगी कलर का जो एरिया है वो हाई प्रेशर वेपर को बताता है। अगर लेफ़्ट वाले फिगर को अगर हम ध्यान से देखें तो देखिए इसमें 2 पोर्ट्स हैं, एक तो इनटेक पोर्ट है और एक एग्जॉस्ट पोर्ट है। और इनटेक पोर्ट का जो वाल्व है वो नीचे की ओर खुलता है और एग्जॉस्ट पोर्ट का जो वाल्व है वो ऊपर की ओर खुलता है। इनटेक पोर्ट है वो सक्शन लाइन से कनेक्टेड है और एग्जॉस्ट पोर्ट है वो कंडेंसर से कनेक्टेड है। तो जब थैंक यू फॉर द टी। तो पिस्टन है, सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट में देखिए कि जब पिस्टन नीचे के डायरेक्शन में मूव करता है, ये रेड लाइन से शो हो रखा है, जब पिस्टन नीचे के डायरेक्शन में मूव करता है, पिस्टन डिस्प्लेसमेंट जब होता है तो सिलेंडर के अंदर सक्शन क्रिएट हो जाता है और सक्शन होने के कारण जो ये इनटेक वाल्व है ये नीचे की ओर, देखिए नीचे की ओर खुल रहा है, ये नीचे की ओर खुल जाता है। ये प्रेशर ऑपरेटेड वाल्व है और सक्शन लाइन में से यानी कि इवेपोरेटर में से सारा जो रेफ्रिजरेंट है वो इस स्पेस में आके भर जाता है। जब पिस्टन ऊपर की ओर मूव करता है तो क्योंकि ये प्रेशर ऑपरेटेड वाल्व है तो सक्शन वाल्व तो ऊपर की ओर जाके बंद हो जाएगा, परंतु जब प्रेशर क्रिएट होगा अंदर, जब पिस्टन ऊपर की ओर मूव करके और उसी रेफ्रिजरेंट को जब कंप्रेस करेगा और जब जो प्रेशर है वो कंडेंसर प्रेशर से ज़्यादा हो जाएगा तो एग्जॉस्ट पोर्ट है वो खुल जाएगा और एग्जॉस्ट पोर्ट खुलते ही चैम्बर में जितना भी रेफ्रिजरेंट है वो एग्जॉस्ट पोर्ट के होते हुए डिस्चार्ज लाइन में चला जाएगा। ये हमने 2 स्ट्रोक सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट का हमने पहले भी सेकेंड ईयर में भी ये पूरे वर्किंग पढ़ा हुआ है और उसी वर्किंग के अनुसार ये कार्य करता है। देखिए ये लाइन डायग्राम है, अगर आप बनाना चाहें परीक्षा के अंदर तो इसको लेफ़्ट साइड वाले डायग्राम को अगर ऊपर से देखेंगे तो इसमें डिलीवरी वाल्व है जो अभी क्लोज्ड है, फिर उसके नीचे आते हैं तो इनलेट वाल्व राइट साइड में है वो ओपन है और इनलेट वाल्व में से वेपर अंदर जाता है जब पिस्टन है वो नीचे के डायरेक्शन में मूव करता है। सिलेंडर पिस्टन अरेंजमेंट में कनेक्टिंग रॉड, क्रैंक और क्रैंक केस, क्रैंक शाफ्ट ये सभी शो हो रहे हैं। तो क्रैंक शाफ्ट जब रोटरी मोशन जब करता है तो हम जानते हैं कि कनेक्टिंग रॉड का जो है वो 1/3 तो रोटरी है और 2/3 रेसिप्रोकेटिंग है। ये मूव नीचे के डायरेक्शन 2/3 इज रोटरी and 1/3 is reciprocating part of the connecting rod theoretically। पिस्टन जब नीचे के डायरेक्शन में मूव करता है और चैम्बर में जब लो प्रेशर क्रिएट होता है, सक्शन क्रिएट होता है, तो सक्शन वाल्व का डायरेक्शन देखिए ये ऊपर की ओर लिफ्ट हो जाएगा और वेपर है वो अंदर आ जाएगा। और राइट साइड वाले फिगर में देखिए कि जब पिस्टन ऊपर की ओर मूव करेगा
तो प्रेशर से ये इनलेट वाल्व तो क्लोज हो जाएगा जो राइट साइड में है, और डिलीवरी वाल्व है वो ओपन हो जाएगा। और प्रेशर जब डिस्चार्ज लाइन से ज़्यादा हो जाएगा तो डिलीवरी वाल्व ऊपर की दिशा में खुल जाएगा और जो रेफ्रिजरेंट है वो सारा का सारा डिलीवरी लाइन में चला जाएगा। इसको मैं यहीं स्टॉप कर रहा हूँ जिससे कि इसको अपलोडिंग में प्रॉब्लम ना है। नेक्स्ट में हम देखेंगे रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर्स।